Hello everyone, this is Ankit from Kailasha Foundation Funnel Learn portal. There is difference between perception and reality और वो बात आपको आज समझ में आएगी क्योंकि ट्रिगोनोमेट्री वो चैप्टर जिस नाम से आप बहुत ज़्यादा डर रहे थे उसमें ऐसा कुछ है नहीं। क्यों? क्योंकि ये ट्रिगोनोमेट्री आपको नहीं पढ़नी, आपको पढ़नी है ट्रिगोनोमेट्री फॉर कैट। मतलब ट्रिगोनोमेट्री का थोड़ा सा वो यूज, वो बेसिक्स जो आपको पता होना चाहिए कि जैसे एक ट्रायंगल है राइट एंगल्ड, नेसेसरीली राइट एंगल्ड, ठीक है, और उसका एक साइड है 5 मीटर का और उसका ये वाला एंगल 30 डिग्री है, तो यू नो ऑल अदर साइड्स। ठीक है, फिर से सुनिएगा। अगर आपको पता है कि एक ट्रायंगल है राइट एंगल्ड और उसका हाइपोटेनस 5 मीटर का है और उसका ये वाला एंगल 30 डिग्री का है, तो आप बाकी दोनों साइड्स जानते हैं। ठीक है, कैसे जानते हैं? ये वाली साइड आपकी 5/2 मीटर है और ये वाली साइड आपकी 5√3/2 मीटर है। ये आप कैसे जानते हैं, यही आपको सीखना है। ये आप इसको देख के कैसे समझ जाएंगे, है ना। यानी अगर आपको ट्रायंगल में एक साइड पता है और एंगल पता है और ट्रायंगल राइट एंगल भी है, तो आपको बाकी साइड्स पता चल सकती हैं। ये चीज आपको यूज करना सीखना है। एक्चुअली द चैप्टर ट्रिगोनोमेट्री इज टू वास्ट कि आप उसको कम समय में नहीं पढ़ सकते, और कैट के सिलेबस में अगर वो पूरा इंक्लूड हो जाए तो अकेले ट्रिगोनोमेट्री बहुत बड़ा पोर्शन हो जाएगा। ठीक है, लेकिन ये वाली नॉलेज जो है ये आप सीख सकते हैं। इसीलिए आप देखते होंगे कि आपके इंस्टीट्यूट कोचिंग वगैरह के मटेरियल में भी, क्योंकि मटेरियल से सिर्फ पढ़ाई नहीं हो सकती है, यू नीड अ टीचर फॉर सच सेंसिटिव चैप्टर्स। तो मटेरियल में भी 2-3 पेज में इसको निपटा दिया गया होगा, तो आपको लगता होगा कि यार इसमें तो कुछ दिया ही हुआ नहीं है। जी हाँ, उतना ही पढ़ना है। तो आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच सीखनी है विद दिस वेरी स्मॉल नॉलेज। ठीक है, तो चलिए मैं शुरू करता हूँ ट्रिगोनोमेट्री फॉर कैट, है ना। बेसिकली एकदम बेसिक जैसे बच्चों को बताया जाता है। आप ऐसा ना फील करें कि आपको काफ़ी ज़्यादा बेसिक या बोरिंग नॉलेज दी जा रही है। यहाँ पे इंट्रोडक्शन में वो लिखूंगा जिसको देख के आपको लगेगा कि यार ये क्या बता रही है, तो मेरे को पता ही है। देखो, ट्रिगोनोमेट्री इज द स्टडी ऑफ, ट्रिगोनोमेट्री इज द स्टडी ऑफ रिलेशनशिप बिटवीन, रिलेशनशिप, जस्ट अ मिनट, रिलेशनशिप between the angles and the sides of a triangle, angles and the sides of a triangle। ठीक है, एंगल मेजर्स, एंगल मेजर्स। तो बेसिकली क्या होता है, 1 डिग्री बराबर 60 मिनट्स होता है, जिसको फिट वाले सिंबल से लिखते हैं। ठीक है, और 1 मिनट बराबर 60 सेकंड्स होता है, जिसको इंचेस वाले सिंबल से लिखते हैं। ठीक है, ऊपर में 2 कॉमा लगाने का मतलब है, मतलब 2 कोट वाला साइन लगाने का मतलब है आपका, यहाँ पे सेकंड्स की बात कर रहे हैं, और सिंगल लगाने का मतलब है मिनट्स की बात कर रहे हैं। ठीक है, और ये तो मिनट, डिग्री मिनट सेकंड का हो गया। और पाई रेडियन का मतलब 180 डिग्री होता है। ये एक इम्पॉर्टेंट रिलेशन है, जहाँ जहाँ जरूरत पड़ेगी यूज करेंगे। पाई रेडियन को पहले पाई ऐसे लिखा जाता था, रेडियन का भी सिंबल होता था, मतलब ऐसा। अब ये अडॉप्ट कर लिया गया है कि जहाँ पे कोई सिंबल नहीं दिया गया हो वो रेडियन होगा। तो बेसिकली वी कैन राइट पाई इज इक्वल टू 180 डिग्री। डिग्री लिखा हुआ है मतलब डिग्री मीजर में है, कुछ नहीं लिखा हुआ है मतलब रेडियन मीजर में। ठीक है, अब हम लोग आते हैं ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज। ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज, ठीक है, इसमें बेसिकली आपको याद रखना है पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल।
इसमें क्या है बेसिकली, tan sin sec, ठीक है, tan sin sec। तो tan ऑफ एन एंगल, या एंगल जो भी हो जैसे थीटा, इज इक्वल टू पंडित बद्री P by B, perpendicular by base। Sine of the angle is प्रसाद हर P by H, ठीक है। तो ये ऑर्डर याद रखना, tan sin sec, ये नहीं उल्टा कर देना फिर गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। और फिर sec थीटा क्या है तुम्हारा, हर बोल यानी H by B, हाइपोटेनस बाय बेस, परपेंडिकुलर बाय बेस, परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, हाइपोटेनस बाय बेस। पंडित बद्री प्रसाद हर बोल, बेसिकली आपको रफ वर्क में इसको लिख लेना है, ठीक है। और फिर होता है कॉस, कॉसेक, कॉट। ये होता है आपका बोल हर हर पंडित बद्री प्रसाद, ठीक है। कॉस थीटा, कॉसेक थीटा, कॉट थीटा। तो बोल हर B बाई एच, बेस बाई हाइपोटेनस, कॉसेक हर पंडित H बाई P, और बद्री प्रसाद B बाई P। आप यहाँ साफ साफ देख सकते हैं कि कॉट जो है वो tan का उल्टा है, ठीक है। tan थीटा इज इक्वल टू 1 बाई कॉट थीटा एंड वाइस वर्सा। उसी तरह साइन जो है वो कॉसेक का उल्टा है और सेक जो है वो कॉस का उल्टा है। ये बात आप साफ साफ देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे अपने देखने लायक जो चीज़ें हैं उसमें हम लोग देखें, साइन, कॉस और टैन, इन तीनों का सबसे ज़्यादा यूज होता है, ठीक है। और साइन का उल्टा कॉसेक होता है, साइन का उल्टा कॉसेक होता है, साइन का उल्टा कॉसेक होता है। कॉस और कॉसेक में बच्चे सबसे ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। हड़बड़ी में लिखने की आदत, प्रैक्टिस वगैरह के हिसाब से काफ़ी सारे बच्चे कॉसेक की जगह कॉस लिख देते हैं। जो लोग अभी फ्रेश ट्रिगोनोमेट्री पढ़ रहे हैं, हमसे पढ़ रहे हैं, उन लोगों के लिए ये बात अच्छी है कि मैं आपको ये कॉस और कॉसेक वाली गलती करने नहीं दूंगा। मैं आज से अभी से आपको टोकना शुरू कर रहा हूँ कि भैया कॉस को कॉसेक से कंफ्यूज नहीं करना है, मतलब नहीं करना है, ठीक है। कॉस का उल्टा सेक होता है और टैन का कॉट होता है, ठीक है। SIN is basically sine, cos is cosine, sec is secant, cosec is cosecant, tan is tangent and cot is cotangent। तो इस चक्कर में tan का cot अच्छा लगता है लोगों को, ठीक है। और लेकिन बाकी में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि साइन का कोसाइन होना चाहिए। नहीं भैया नहीं, ये चीज़ें आपको धीरे धीरे पता चलेंगी, ठीक है। तो साइन का कोसेकेंट मतलब साइन का कॉसेक होता है, ठीक है, ये दिमाग में रखना। साइन का उल्टा कॉसेक होता है और कॉस का सेक होता है, ठीक है। चलिए, साइन थीटा, कॉस थीटा और टैन थीटा। टैन साइन सेक, टैन साइन सेक, टैन साइन सेक पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल P बाई B, प्रसाद हर P बाई H, ठीक है। और सेक का होता था H बाई B, तो उसका उल्टा कॉस का होगा B बाई H, ठीक है। ये है परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, परपेंडिकुलर, ये तीनों याद हो जाएगा तो बाकी तीनों अपने आप याद आ जाएगा आपको। परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, ये है बेस बाय हाइपोटेनस, और ये है परपेंडिकुलर बाय बेस, ठीक है। परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, बेस बाय हाइपोटेनस और परपेंडिकुलर बाय बेस, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली चीज़ें हैं इनके अलावा कि p square plus b square equal to h square is Pythagoras theorem that you know, ठीक है। आप एक ट्रायंगल के बारे में काफ़ी कुछ जानते हैं जिसमें से एक ये है,
राइट एंगल ट्रायंगल में ये अप्लाई होता है और ये पाइथागोरस थ्योरम है। ट्रिगोनोमेट्री की बेसिक्स, ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज यहाँ शुरू हुए हैं, और जब परपेंडिकुलर बेस और हाइपोटेन्यूज की बात हो रही है तो आपको समझ आ चुका है कि राइट एंगल ट्रायंगल की ही बात हो रही है। राइट एंगल ट्रायंगल की बात हो रही है। जो नया नया पढ़ रहे हैं, जस्ट सपोज दिस एंगल इज थीटा, बिकॉज थीटा इज एन एंगल। ये बात आपको हमारी बात से अगर अब तक नहीं समझ में आई थी तो आई एम एक्सट्रीमली सॉरी फॉर दैट, लेकिन मैं बता दूं थीटा जो है वो कोई एंगल है, और साइन ऑफ थीटा मतलब उस एंगल से रिलेटेड एक रेशियो का आपको वैल्यू देना है। ठीक है, वो वैल्यू आपको निकालना नहीं पड़ेगा, वो वैल्यू आपको टेबल से मिलेगी। ये भी बात क्लियर है? ठीक है। और बीइंग अ कैट एस्पायरेंट आपको जीरो कैट या एसएससी दोनों में ही 0, 30, 45, 60 और 90 आपको इतने से ही मतलब है। ठीक है, इसके अलावा मैं आपको 180 की वैल्यूज दे दूंगा। ठीक है, कहीं कहीं अगर जरूरत पड़े तो मैं 180 डिग्री की वैल्यूज दे दूंगा आपको कि आप रखो। इससे हाइट्स एंड डिस्टेंसेस के प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं, एक साइड पता हो दूसरा निकालना हो, वो प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं। मेनली कैट में यही दो चीजें होती हैं। ठीक है, और हमें इस चैप्टर में 3, 3, 6 और 2, 8 और 2, 10, 12, 13, 14 सवाल करने हैं चैप्टर खत्म करने के बाद। ठीक है, हो सकता है ये आज के लेक्चर में कंप्लीट हो जाए या फिर इसका दूसरा लेक्चर भी एक लगे, इतना ही होगा। ठीक है, तो मैं वापस आता हूँ। एक ट्रायंगल है, उसमें 3 एंगल्स होते हैं, और ट्रायंगल का राइट एंगल ट्रायंगल होना जरूरी है। ठीक है, बिकॉज थीटा इज अ वेरिएबल इट इज क्लियर दैट द 90 डिग्री वाला एंगल इज नॉट थीटा। ठीक है, थीटा एक वेरिएबल साफ साफ दिख रहा है, अगर वेरिएबल नहीं होता तो हम उसको सीधा ही 90 क्यों ना लिख देते, यानी थीटा एक वेरिइंग एंगल है, तो 90 डिग्री वाले एंगल को हम थीटा नहीं कह रहे हैं, बाकी दोनों में से किसी एक को कह रहे हैं। ओके, तो इसको कह रहे हैं या इसको कह रहे हैं, मान लो कि इस नीचे वाले को जिसको हमने मार्क किया उसको कह रहे हैं। तो अब इसमें हाइपोटेनस तो पता है कि ये है, परपेंडिकुलर कौन है और बेस कौन है, क्योंकि सेम ट्रायंगल को अगर मैं घुमा के लिख दूं, थीटा यहाँ आ जाएगा, हाइपोटेनस यहाँ आ जाएगा। ठीक है, लेकिन अब परपेंडिकुलर ये लगने लगेगा और बेस ये हो जाएगा, अभी परपेंडिकुलर ये लग रहा है और बेस ये है। ठीक है, तो कहानी बदल जाएगी। तो परपेंडिकुलर कौन है, परपेंडिकुलर कौन है, ये बात बहुत जरूरी है, तो हमेशा के लिए याद कर लीजिए कि थीटा के सामने वाले, ये थीटा है, जिस एंगल की बात कर रहे हैं उसके सामने वाला साइड, ये वाला साइड इज परपेंडिकुलर। इस एंगल की बात कर रहे हैं इसके सामने वाला साइड, ये वाला साइड इज परपेंडिकुलर। भले ही वो साइड खड़ा हो, पड़ा हो, लेटा हो, जैसा भी हो, थीटा के सामने वाला साइड इज परपेंडिकुलर। ठीक है, ये बात एकदम दिमाग में बिठा लेना है। तो जो बच गया वो बेस, क्योंकि हाइपोटेनस तो पता है, तिरछी वाली साइड को हाइपोटेनस कहते हैं, है ना। तिरछी वाली साइड को अपन हाइपोटेनस कहते हैं, हाइपोटेनस अपने को पता है। ओके, ये बेसिक्स की हमने बात की। अब देखो इम्पोर्टेंट फॉर्मूला। हाँ, फिर इम्पोर्टेंट फॉर्मूला से पहले जाते हैं। साइन का, कॉस का, टैन का, ये तीनों याद रखना बहुत जरूरी है। अब अगर आप साइन को कॉस से भाग दे दो, साइन थीटा बाई कॉस थीटा कर दो, तो क्या हो जाएगा, पी बाई एच बटा बी बाई एच, एच और एच कैंसिल होके पी बाई बी आएगा, यानी क्या आएगा, टैन। साइन को कॉस से भाग देने से टैन आता है। ठीक है, साइन का उल्टा क्या होता है, कॉसेक। कॉस का उल्टा क्या होता है, सेक। साइन का उल्टा कॉसेक, साइन का उल्टा कॉसेक। देखो यहाँ वो गलती हो गई थी जिसकी बात हम लोग कर रहे थे, कॉसेक। साइन का उल्टा कॉसेक, कॉस नहीं कॉसेक, याद रहे, कॉस का उल्टा सेक, कॉस का उल्टा सेक, और टैन का उल्टा कॉट, टैन का उल्टा कॉट। ठीक है, बात एकदम दिमाग में जचा लेना है। चलिए, अब हम लोग इम्पोर्टेंट फॉर्मूला देखते हैं। पहला, tan थीटा इज इक्वल टू साइन थीटा बाय कॉस थीटा, जो मैंने अभी अभी आपको बताया। दूसरा, साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा बराबर 1। ये कैसे, साइन थीटा क्या होता है, पी बाई एच, साइन स्क्वायर थीटा मतलब साइन थीटा का स्क्वायर,
जी हाँ, यहाँ पे ऐसे नहीं लिखा जाता है, यहाँ पे स्क्वायर यहाँ लगाया जाता है। साइन एक फंक्शन है। फंक्शन तो आप समझ रहे होंगे, मैंने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, ग्राफ्स ऑफ फंक्शंस, फंक्शंस ये सब पढ़ाया है, तो उसमें मैंने बताया फंक्शन के ऊपर स्क्वायर लग रहा है यहाँ पे, वरना ये क्या हो जाएगा, साइन ऑफ थीटा का स्क्वायर। तो थीटा का आपने खाली थोड़ी स्क्वायर करना है, आपने पूरे का स्क्वायर करना है। ठीक है, तो आप यहाँ थीटा पे स्क्वायर नहीं लगा सकते, आपको साइन पे स्क्वायर लगाना पड़ेगा, इसलिए साइन स्क्वायर थीटा। ठीक है, पी बाई एच का स्क्वायर, और कॉस थीटा क्या होता है, बी बाई एच, तो बी बाई एच का स्क्वायर, ये आया आपका पी स्क्वायर बाई एच स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर बाई एच स्क्वायर, पी स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। पाइथागोरस थ्योरम से ये क्या होता है, एच स्क्वायर बाई एच स्क्वायर कैंसल्ड आउट, यानी कि 1 आया 1। बात क्लियर है। उसी तरह तीसरा, सेक स्क्वायर थीटा माइनस टेन स्क्वायर थीटा बराबर 1, जिसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, इधर ले जाएंगे तो क्या आ जाएगा, 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा, 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू सेक स्क्वायर थीटा। ठीक है, उसके बाद उसी तरह आपका चौथा है कोसेक स्क्वायर थीटा माइनस कॉट स्क्वायर थीटा बराबर 1, या फिर 1 प्लस कॉट स्क्वायर थीटा बराबर कोसेक स्क्वायर थीटा। ये फॉर्मूला जल्दी जल्दी में लिखे गए हैं, पॉज करके स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा, नोट्स बनाते रहिएगा, प्रैक्टिस करना है। ठीक है, वरना ये फॉर्मूला लिखने के बाद भी किसी काम के नहीं होते हैं, जब इसको यूज ना किया जाए, याद ना हो पाए, तो ये कोई काम नहीं आते हैं। ठीक है, अब देखिए, अब हम लोग यहाँ पे ट्रिगोनोमेट्रिक मेजर्स ऑफ सर्टेन एंगल्स, यानी टेबल बना लेते हैं। थीटा ठीक है, साइन, कॉस, टैन, कोसेक, सेक और कॉट। ठीक है, जीरो डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री और 90 डिग्री। और मैंने आपको कहा है कि मैं अपनी तरफ से आपको बताऊंगा 180 डिग्री। ठीक है, चलिए, तो पहले हम लोग 0 से 90 पे ही फोकस करेंगे, है ना, 180 को एकदम एंड में देखेंगे। ठीक है, तो साइन और कॉस का, साइन का अपने को लिखना खाली जरूरी है मेनली, सबसे पहले इसका याद करने का एकदम तरीका बता रहे हैं। यहाँ लिखना 0 1 2 3 4, फिर यहाँ लिखना बाई फोर बाई फोर बाई फोर बाई फोर और बाई फोर। फिर पूरे पे रूट लगा देना। ये कितना हो गया 0, ये कितना हो गया 1/2, ये कितना हो गया 1/√2। ठीक है, ये कितना हो गया √3/2, और ये कितना हो गया 1। 0 1/2 1/√2 √3/2 1। ये वैल्यूज याद करने का कितना बढ़िया तरीका है, फ्लैशबैक में जाओ, 0 1 2 3 4। ठीक है, सब में बाई फोर, सब में रूट, साइन का खत्म हो गया खेला। अब इन्हीं वैल्यूज को, ये जो तुमने इधर से लिखा है ऊपर से नीचे की ओर, इन्हीं को अगर तुम नीचे से ऊपर की ओर लिख दो, यानी ऐसे लिख दो, तो क्या हो जाएगा, 0 1/2 1/√2 √3/2 और 1। तो ये कॉस की वैल्यू हो जाएगी, यानी कॉस 0 डिग्री कितना होता है, 1 होता है। कॉस 90 डिग्री कितना होता है, 0 होता है। कॉस 45 और साइन 45 बराबर होता है। अच्छा, ये बताओ टैन कैसे आता है।
अभी अभी हमने देखा है कि tan आता है साइन और कॉस को डिवाइड करने से, साइन को कॉस से डिवाइड करते हैं तो ये 0/1 हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा 1/2 बटा 1/2/√3/2। ठीक है, ओह सॉरी, ठीक है, ये क्या आएगा 1/√2/1/√2 √3/2 बटा 1/2 और ये क्या आएगा 1/0। ये आ गया अपना 0, ये 1/√3, ये आ गया 1। tan 45 का वैल्यू 1 होता है, बहुत खास बात है ये हो गया √3 क्योंकि ये 2 2 कट जाएगा। ये 1/0 यानी कि नॉट डिफाइंड, नॉट डिफाइंड। हाँ ठीक है, साइन कॉस tan मिल गया। तो कॉसेक क्या होता है साइन का उल्टा, 1/0 नॉट डिफाइंड। ठीक है, अब कॉसेक, साइन का उल्टा कॉसेक होता है, तो 1/0 यहाँ हमने किया था, अब यहाँ क्या करें 1/1/2 यानी कि एक मिनट, यानी कि हम क्या करेंगे 2, इसका उल्टा √2, इसका 2/√3 और इसका 1/1 यानी 1। सेक में क्या होता है कॉस का उल्टा 1/1 दैट इज 1, यानी ये जो इधर से लिखा था इसको इधर से लिख देते हैं 2/√3 √2 2 और नॉट डिफाइंड। कॉट में क्या होता है tan का उल्टा 1/0 दैट इज नॉट डिफाइंड। 1/√3 का उल्टा √3, 1 का उल्टा 1, ये 1/√3 और ये 0। ठीक है, तो अब 180 का वैल्यू मैं आपको दे दूं। ठीक है, साइन में 0 होगा, tan में 0 होगा, ओके, कॉस में नॉट डिफाइंड, एक मिनट, कॉस 180, सॉरी सॉरी सॉरी, -1, सेक में क्या होगा -1, कॉसेक में नॉट डिफाइंड और कॉट में नॉट डिफाइंड। ठीक है, 180 का अलग से याद करना। ओके, याद करने की सारी टेक्निक्स मिल गई। अब आपको लास्ट चीज ध्यान रखना है, क्वाड्रेंट रूल। क्वाड्रेंट रूल, वैसे तो क्वाड्रेंट रूल की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आपको 90 डिग्री तक के ही एंगल्स चाहिए, लेकिन फिर भी मान लो कि जैसे अगर आप 135 डिग्री का वैल्यू निकाल रहे हो, 135 क्या है बेसिकली, 135 में तो आपको पता है कि राइट एंगल ट्रायंगल नहीं बन सकता, तो इधर वाले ट्रायंगल को ट्रीट किया जाता है उस केस में। ठीक है ना, तो एंगल कितना है आपका 45 है, लेकिन काम वैसे नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे ये जो बेस है, ये जो बेस है ये आपका क्या हो गया नेगेटिव। ठीक है, और परपेंडिकुलर इज स्टिल पॉजिटिव, तो साइन थीटा ये होता है p/h, ये पॉजिटिव रहता है सेकंड क्वाड्रेंट। सेकंड क्वाड्रेंट कैसे हुआ, 90 डिग्री से ज्यादा सेकंड क्वाड्रेंट, 180 से ज्यादा थर्ड क्वाड्रेंट, 270 से ज्यादा फोर्थ क्वाड्रेंट, 360 से ज्यादा वापस फर्स्ट क्वाड्रेंट। ठीक है, अभी तक हमने जो एंगल्स पढ़े थे 0 से 90 तक, अभी हम लोग फर्स्ट क्वाड्रेंट से आगे नहीं गए थे, माइनस का कोई चक्कर नहीं आया था, लेकिन अब माइनस प्लस हैंडल करना अगर आपको सीखना है, थोड़ा सा ये एक्स्ट्रा नॉलेज है, इसकी जरूरत पड़ने का चांस बहुत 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 कम है, लेकिन फिर भी आप जान लीजिए कि अगर आपको 90 से बड़ा एंगल है जैसे 135 डिग्री, देन इट इज सेकंड क्वाड्रेंट, और इस सेकंड क्वाड्रेंट में साइन अभी पॉजिटिव है क्योंकि परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस है और परपेंडिकुलर तो पॉजिटिव होता है, हाइपोटेनस इज ऑलवेज कंसीडर्ड पॉजिटिव। ठीक है, और बेस नेगेटिव है, बेस तो इसमें कहीं आने, लेकिन अगर हम cos थीटा की बात करेंगे तो ये b/h होता है, ये नेगेटिव हो जाएगा, cos थीटा इस क्वाड्रेंट में नेगेटिव आएगा, यानी cos 135 डिग्री नेगेटिव आएगा, cos 45 की ही वैल्यू होगी लेकिन माइनस के साथ, यानी -1/√2। उसी तरह tan 45 डिग्री, tan 135 डिग्री की वैल्यू क्या हो जाएगी, वो भी tan 45 ही होगा लेकिन p/b होता है, उसमें भी बेस है यानी नेगेटिव, यानी -1, tan 45 की ही वैल्यू होगी माइनस के साथ।
ठीक है, ये आपका क्वाड्रेंट रूल हुआ। कि क्वाड्रेंट रूल में क्या है, मैं आपको, अच्छा ये तो मैंने आपको सिस्टम बताया, अभी रूल तो बताया नहीं। रूल सुनिए, रूल क्या होता है। रूल होता है ऑल साइन टेन कॉस। ठीक है, रूल होता है, रूल होता है ऑल साइन टेन कॉस। यहाँ सब पॉजिटिव फर्स्ट क्वाड्रेंट में, यहाँ साइन पॉजिटिव। साइन पॉजिटिव का मतलब है उसका उल्टा। साइन का उल्टा क्या है, कॉसेक। कॉसेक भी पॉजिटिव, बाकी सब नेगेटिव। टेन पॉजिटिव थर्ड क्वाड्रेंट में। टेन पॉजिटिव मतलब उसका उल्टा, कॉट भी पॉजिटिव, बाकी सब नेगेटिव चारों। फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस पॉजिटिव, कॉस का उल्टा सेक भी पॉजिटिव, बाकी सब नेगेटिव। ठीक है, ये आपका थियरी हो गया। अब हम लोग पहले 5 एग्जाम्पल करेंगे, और उस 5 एग्जाम्पल के बाद हमारे पास कुछ 12-14 क्वेश्चन हैं, वो करेंगे। तो पहले हम लोग पहला क्वेश्चन देखते हैं। इन ट्रायंगल एबीसी एंगल ए बराबर 45 डिग्री, बी बराबर 90 डिग्री, एंगल ए, ये एंगल नहीं, ए बी बराबर 13 सेंटीमीटर, बी सी इक्वल टू वॉट। ठीक है, ए बी सी ये 90 है और ये 45 है। ठीक है, ए बी दिया हुआ है, बी सी चाहिए। 45 है, 45 के सामने ये है परपेंडिकुलर और ये है बेस। आपको ए बी और बी सी में रिलेशन चाहिए, पी और बी में, यानी आपको tan से मतलब है। तो tan 45 डिग्री बराबर पी बाई बी, यानी कि tan 45 डिग्री बराबर बी सी बाई ए बी। बी सी बाई ए बी, tan 45 डिग्री, tan 45 डिग्री का वैल्यू निकाल लेते हैं। tan 45 डिग्री, tan 45 डिग्री यहाँ है 1, हमने यहाँ पुट कर दिया बी सी बाई ए बी बराबर 1, तो बी सी बराबर ए बी। ठीक है, ए बी का वैल्यू दिया हुआ है 13, तो बी सी का भी 13 सेंटीमीटर हो जाएगा। कहानी खत्म। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है, अ मैन इज स्टैंडिंग at a distance of 25 meter, at a distance of 25 meter from the bottom of the tree, from the bottom of from the bottom of the tree, and he finds that the angle of and he finds that the angle of elevation of the top of the tree is 30 degree. Find the height of tree. Find the height of tree. ठीक है, अब देखिए सबसे पहले इसमें एक चीज आया एंगल ऑफ एलिवेशन। मैं आपको थोड़ा सा गाइड कर दूं कि आप अगर यहाँ पे कहीं पे खड़े हैं, ठीक है, और आप इस लेवल से ऊपर किसी चीज को नजर उठा के देख रहे हैं, तो आपको जितने डिग्री नजर उठानी पड़ी, दैट इज कॉल्ड एंगल ऑफ एलिवेशन। बिल्कुल सिंपल टर्म्स में बता रहा हूँ, एक बार में आपको समझ आ जाएगा और आप किसी को समझा भी पाएंगे। आई नो दैट यू ऑल ऑफ यू नो अबाउट एंगल ऑफ एलिवेशन एंड डिप्रेशन, बट यू डोंट नो हाउ टू एक्सप्लेन इट। ठीक है, तो ये बात एकदम आज दिमाग में बिठा लीजिए कि अगर आप किसी लेवल पे हैं और उस लेवल से ऊपर की किसी चीज को देख रहे हैं, तो आपको नजर उठा के देखना पड़ता है। जितने डिग्री आपने नजर उठाई इज कॉल्ड एंगल ऑफ एलिवेशन। और आप अपने लेवल से नीचे की किसी चीज को देखते हैं, इस पॉइंट को अगर देख रहे हैं, तो आपको नजर गिरा के देखना पड़ता है। जितने डिग्री आप नजर गिराते हैं, दैट इज कॉल्ड एंगल ऑफ डिप्रेशन, एंगल ऑफ डिप्रेशन। ठीक है, तो
एक आदमी एक पेड़ के बॉटम से, ये पेड़ का बॉटम है, तो पेड़ को हम लोग बहुत मोटा सा कोई क्रिएचर नहीं मानेंगे, हम लोग पेड़ को यूं मानेंगे कि ये पेड़ है हमारा, ठीक है। ओके, ये उसका बॉटम है, एक पॉइंट मानेंगे। ओके, उससे 25 मीटर दूर खड़ा है, और पेड़ को यही मान के चलेंगे कि एकदम वर्टिकल खड़ा है, टेढ़ा नहीं, ठीक है, अनलेस गिवन क्लियरली। एंगल ऑफ एलिवेशन आदमी नजर उठा के देखता है, और आदमी को एकदम छोटा सा मानेंगे, ये नहीं कि उसका हाइट सोचने लग जाएंगे कि कितना बड़ा होगा, ठीक है। वो नजर उठा के देखता है तो 30 डिग्री पे उसको देखता है, ठीक है। फाइंड द हाइट ऑफ द ट्री। अब आपको ये 30 डिग्री दिया हुआ है या 90 डिग्री है, ए बी सी, आपको ये भी निकालना है, बी सी दिया हुआ है, 30 डिग्री है सामने परपेंडिकुलर, और ये बेस, परपेंडिकुलर और बेस में रिलेशन होता है tan थीटा, tan 30 डिग्री बराबर P बाई बी, यानी ए बी बाई बी सी। tan 30 डिग्री होता कितना है, tan 30 डिग्री होता कितना है, 1/√3। tan 30 डिग्री होता है 1/√3, तो अपन इसको पकड़ लेते हैं और यहाँ लिख देते हैं 1/√3। अपने को क्या निकालना है, ए बी, ए बी बराबर क्या है, बी सी बाई √3, ठीक है। ये इधर जाएगा, यानी कि कितना हो जाएगा, 25/√3, ठीक है ना। ये अपना हाइट हो गया। अब हम लोग चलते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 3 पे। A tower is at a distance of 40 meters from an object. A tower is at a distance of 40 meters from an object, ठीक है। From the top of the tower, the angle of depression of the object is 60 degree. From the top of the tower, the angle of depression of an object is 60 degree. Find the height of the tower. Find the height of the tower. ठीक है, 40 मीटर के डिस्टेंस पे है ये टावर इस ऑब्जेक्ट से, ठीक। इसके ऊंचाई से एंगल ऑफ डिप्रेशन, यानी कि ये लेवल है, यहाँ कोई बंदा है, वो नीचे देख रहा है, तो ये वाला एंगल 60 डिग्री है, ठीक है। इंटीरियर ऑल्टरनेट से ये भी 60 डिग्री होगा। ये टावर है तो ये 90 डिग्री मानेंगे इसको, ठीक है। इस रफ वर्क को मिटाते हुए ये अपना ए बी सी। फाइंड द हाइट ऑफ द टावर। ये 60 डिग्री दिया हुआ है, इसके सामने वाला है परपेंडिकुलर और ये है बेस, ठीक। थीटा के सामने परपेंडिकुलर होता है, tan 60 डिग्री बराबर P बाई बी, P बाई बी कितना हो गया, ए बी बाई बी सी। tan 60 डिग्री का वैल्यू √3, ए बी बराबर बी सी √3, इधर जाके क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, यानी कि 40√3 हो जाएगा अपना हाइट, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं आगे के दो एग्जाम्पल्स पे। उससे पहले हम लोग दो रूल देख लेते हैं, साइन रूल और कोसाइन रूल। ये रूल कभी कभी कुछ प्रॉब्लम्स में आ जाएंगे, और ये वैसे तो जिन लोगों को कट ऑफ क्लियर करना है, जिन लोगों के पास टाइम नहीं बचता है, जिन लोगों को ऑलरेडी बहुत
क्वेश्चंस करने में दिक्कत होती है, उन लोगों के लिए नहीं है ये उनके लिए है जिनको सारे के सारे क्वेश्चंस करने का टारगेट लेके चलना है। तो साइन रूल और कोसाइन रूल जो है उस पे बेस्ड कोई कोई क्वेश्चन आ जाते हैं, तो वो आप उनके हेल्प से ही बना सकते हैं। किसी भी ट्रायंगल में किसी भी ट्रायंगल का जनरल नोशन, जैसे अगर कुछ नहीं दिया हुआ हो तो जनरल अंडरस्टैंडिंग जो आप बाय डिफॉल्ट अज्यूम करके चल सकते हैं वो ये है कि उसके कॉर्नर्स जो है वो ABC होंगे, और कैपिटल ए के सामने वाली ये जो साइड है, किसी भी वर्टेक्स के सामने वाली साइड उसके स्मॉल लेटर से, तो ये साइड हो गई आपकी स्मॉल ए, बी के सामने स्मॉल बी और सी के सामने स्मॉल सी। ठीक है। और इसमें साइन रूल क्या होता है, ये साइन रूल ये जो बताया ये नहीं था, साइन रूल होता है A बाई साइन ए इज इक्वल टू B बाई साइन बी इज इक्वल टू C बाई साइन सी, ये होता है। उसी तरह कोसाइन रूल, ये नोशन वही ट्रायंगल का जो मैंने बताया, इसमें होता है A स्क्वायर प्लस B स्क्वायर माइनस C स्क्वायर, प्लस में कौन कौन है A और B वाला, तो बाई 2AB बराबर cos C, B स्क्वायर प्लस C स्क्वायर माइनस A स्क्वायर बाई 2BC बराबर cos A। उसके बाद C स्क्वायर प्लस A स्क्वायर माइनस B स्क्वायर बाई 2AC बराबर cos B, ये अपना कोसाइन रूल हो गया। ठीक है, इसको दिमाग में रखना है। ये इसका लोड लेके नहीं चलना है, मतलब साइन रूल एंड कोसाइन रूल वैसा जरूरी वाला चीज नहीं है। ठीक है ना, चलिए तो हम लोग देखते हैं क्वेश्चन 4। इन द एडजेसेंट फिगर AC is equal to 10 centimeter, BC is equal to 15 centimeter, and angle C is equal to 60 degree. Find AB। ठीक है, ABC, ये 10 है, ये 15 है और ये 60 डिग्री है। ओके, चलिए अब यहाँ पे क्या कह रहा है, वी नो दैट cos C is equal to A स्क्वायर प्लस B स्क्वायर माइनस C स्क्वायर बाई 2AB। ठीक है, तो cos 60 डिग्री बराबर A स्क्वायर यानी 15 का स्क्वायर 225 प्लस B स्क्वायर यानी कि 10 का स्क्वायर यानी कि 100 माइनस C स्क्वायर बाई 2AB। 2 गुना 15 30 गुना 10 300। ठीक है, cos 60 कितना होता है, टेबल से देखेंगे तो पता चलेगा 1/2 होता है। 1/2 बराबर 325 माइनस C स्क्वायर बाई 300। 325 माइनस C स्क्वायर बराबर 150। C स्क्वायर बराबर 325 माइनस 150 यानी कि 175। C बराबर हो गया रूट 175 बराबर 5√7। ठीक है, सेंटीमीटर। मैं आपको एक हिंट दे देता हूँ, जब दो साइड और एक ही एंगल दिया हो तो कोसाइन रूल यूज करना। ये बातें आपको किताब में नहीं मिलेंगी। दो साइड और एक ही एंगल दिया हो तो कोसाइन रूल यूज करना। दो साइड और एक ही एंगल दिया हो
तो कोसाइन रूल यूज करना, और एक साइड और दो एंगल दिया हो तो साइन रूल यूज करना। ठीक है, यानी कि एंगल ज्यादा साइड कम दिया हो तो साइन यूज करना, और एंगल कम साइड ज्यादा दिया हो तो कोसाइन यूज करना। हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पे। ठीक है, इन द फिगर गिवन बिलो find the measure of triangle ABC, find the measure of ट्रायंगल एबीसी। तो अभी तक क्या होता था आपका कि आप ज्योमेट्री और ट्रिग्नोमेट्री में डिस्टिंग्विश नहीं कर पाते थे। अब आप इस चैप्टर के क्वेश्चन देखेंगे तो आप अलग से पहचान पाए, अच्छा ये ट्रिग्नोमेट्री से बनेगा। ओके, ठीक है। फाइंड द मेजर ऑफ ट्रायंगल एबीसी, सॉरी फाइंड द मेजर ऑफ एंगल एबीसी। ये कहाँ हूं मैं, एंगल एबीसी वेयर AB is equal to 5 centimeter, AB is equal to 5 centimeter, BC is equal to 12 centimeter and AC is equal to 13 cm। ठीक है, मेजर ऑफ एंगल एबीसी, एंगल एबीसी का मतलब एंगल बी निकालना है, एक एंगल निकालना है, और साइड साइड सारी दी हुई है, एक ही एंगल का यहाँ पे बात है। ठीक है, एक एंगल की बात है और साइड्स ढेर सारी हैं, तो हमें क्या करना है, कोसाइन रूल यूज करना है। ठीक है, तो पहले हम लोग फिगर देख लें जो दी हुई है, बी ए सी, ये है 5, ये 12 और ये 13। ठीक है, हमें निकालना है एंगल बी, एबीसी का मतलब एंगल बी निकालना है। तो cos बी बराबर क्या होगा, सी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर बाई 2ac। सी स्क्वायर मतलब कितना हो गया, ये 5 का स्क्वायर 25, ए स्क्वायर मतलब 12 का स्क्वायर 144 माइनस बी स्क्वायर का मतलब हो गया 13 का स्क्वायर बाई 2ac, 2 गुना 5 गुना 12। ठीक है, ऊपर आ गया 169 माइनस 169, 0 बाई 120 यानी 0। ठीक है, cos b बराबर 0, cos कितने पे 0 होता है, cos कितने पे 0 होता है, जरा देखो टेबल देखो, cos 0 होता है 90 डिग्री पे, 0 कितने पे होता है 90 डिग्री पे, तो b का वैल्यू कितना हो गया 0। ठीक है, b का वैल्यू कितना हो गया 90 डिग्री। ठीक है ना, तो ये आपका ट्रिगोनोमेट्री चैप्टर है, इसमें कुछ क्वेश्चंस हैं जिनको हम लोग अगले वीडियो में सॉल्व कर लेंगे। ये चैप्टर कैट के पॉइंट ऑफ व्यू से खत्म हो जाएगा। ठीक है, बाकी आपको डाउट्स आते रहेंगे तो आपको भेजना है 8294600829 पे व्हाट्सएप करना है। आज का डेट है 6 नवंबर 2018, यानी कि दिवाली के एक दिन पहले का दिन, और मैं आपको अभी से अनाउंस कर रहा हूँ कि 21, 22, 23 और 24 नवंबर को नॉन स्टॉप डिस्कशंस ऑफ कैट पोर्शंस, एंड मैं नॉन स्टॉप अवेलेबल रहूंगा राउंड द क्लॉक 24 आवर्स अ डे थ्रू आउट। मैं सारी छुट्टियां लेके सिर्फ और सिर्फ कैट एस्पायरेंट्स के लिए ही अवेलेबल रहूंगा। तो उन 4 दिनों में आपको अपने सारे के सारे डाउट्स क्लियर कर लेने हैं और एग्जाम अच्छे से आपको अपना देना है। ठीक है, सो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, लाइक शेयर सब्सक्राइब भूलना नहीं है। हैप्पी लर्निंग, बाय बाय, थैंक यू सो मच।